नमस्कार बच्चों। आज तो हमारे बच्चे 6 के पहले दिन आए हैं ना, पहली बारी आए हैं। चलिए आज हम हिंदी की क्लास लेते हैं और हिंदी में हम सबके पास बुक तो है ना, पुस्तक है सबके पास बसंत की, और बसंत भाग 1 अपनी अपनी सब बुक खोल लें। और पहला चैप्टर कविता है, पहला चैप्टर कविता है वह चिड़िया जो। इसके कवि हैं केदारनाथ अग्रवाल। हम उससे आज पढ़ेंगे, उसी का आज अध्ययन करेंगे। इसमें बच्चों कवि के मन का भाव है कि जो चिड़िया है वो छोटी सी है, नीले पंखों वाली है, गर्वीली है, वह दाना भी चुगती है, स्वतंत्र घूमती है और जंगल में चारों तरफ घूमते हुए अकेलेपन में भी खुश रहती है। जंगल में घूमते हुए भी वह कंठ खोलकर गाती है, बहुत मस्त रहती है। ऐसी कवि के मन में एक चिड़िया की कल्पना है जिसके विषय में आज हम पढ़ेंगे। तो बच्चों अपनी बुक देखना बेटा। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे जुंडी के दाने रुच से रस से खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। आपको सुनाई दे रहा है ना? समझ, पीछे आवाज़ आ रही है? ठीक। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे जुंडी के दाने, मतलब दूध से भरे हुए, जुंडी कहते हैं जोंडरी, ज्वार के दाने जो नए नए होते हैं, उसमें रस भरा हुआ, दूध भरा हुआ होता है, ऐसे मुलायम दानों को वह अपने चोंच से खाती है। रुच से रस से खा लेती है। रुचि है इच्छा, मतलब हम इच्छा से कोई चीज़ अपने जो हमें अच्छा लगता है उससे खाते हैं, तो उसका रुचि। रुचि से, रस से, आनंद से, रस से भी आनंद से खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, और वह छोटी सी चिड़िया बहुत संतोषी है। जैसा मिल जाए, जो मिल जाए उसे बहुत अच्छे से खाती है और संतुष्ट हो जाती है, अपना पेट भर लेती है। नीले पंखों वाली मैं हूँ, और वह चिड़िया नीले पंखों वाली है, नीले उसके पंख हैं। मुझे अन्न से बहुत प्यार है, और उस चिड़िया को अन्न से बहुत ही प्यार है। समझ में आ रहा है ना? आ रहा है ना बेटा? देखिए आगे। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े बन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है। वह छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे बिजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर, अर्थात जो चिड़िया है, छोटी चिड़िया है, वह अपने कंठ खोलकर मीन्स गले को खोलकर तेज आवाज़ में, कंठ खोलकर मतलब तेज आवाज़ में, वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा के और पुराने वनों में, जंगलों में घूम घूम कर तेज तेज आवाज़ में वह मस्त होकर गीत को गाती है। कंठ खोलकर में आवाज़ तेज कर कर वह चारों तरफ उड़ती हुई गाती है, बस बोलती है। बूढ़े वन बाबा की खातिर, खातिर जानते हैं? खातिर मीन्स के लिए, मतलब हम इसके लिए किया, इसकी वजह से किया, तो खातिर मीन्स के लिए। कंठ मीन्स गला, खोल कर मीन्स तेजी से। आ रहा है ना समझ में? रस उड़ेल कर गा लेती है। वह रस उड़ेल कर में आनंद से, सबको अच्छा लगता है। रस, जितनी मिठास है जीवन की, वह सब अपने कंठ में, अपने गाने में, अपने बोलों में वह डाल देती है। क्योंकि जब चिड़िया बोलती है तो सभी को बहुत आनंद की अनुभूति होती है। उसके कंठ से सुरीला स्वर निकल रहा है और उससे वह बहुत ही अपने आप को तो अच्छा उसे लग ही रहा है, वो खुश है, और उसकी आवाज़ को सुनकर, उसके गाने को सुनकर जो सुन रहे हैं वह भी खुश हो रहे हैं। रस मीन्स आनंद की अनुभूति, क्योंकि मीठा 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 स्वर है उसका, इसलिए सबको बहुत अच्छा लग रहा है।
वह छोटी मुँह बोली चिड़िया, और छोटी सी चिड़िया है, कभी मतलब मुँह बोली है, उसे कभी नीलकंठ कहता है या कुछ भी कहता है, जो भी कहता है उसकी, क्योंकि उसकी कल्पना की चिड़िया है, ये कल्पना की उड़ान है। उसके मन में ऐसी चिड़िया की एक कल्पना थी जिसके विषय में वह बता रहा है, जिसके माध्यम से वह मनुष्य को उन गुणों से समझाने की प्रयास कर रहा है। नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे बिजन से बहुत प्यार। कभी का कहना है, चिड़िया कहती है कि मैं नीले पंखों वाली, और मुझे बिजन मीन्स एकांत, जो सुनसान एरिया होता है, बिजन मीन्स सुनसान एरिया होता है, उससे उसे बहुत ही प्यार है। उसका कहना, मैं एकांत में भी रह लेती हूँ, मुझे ऐसा नहीं है कि सबके साथ रहने में अच्छा लगे, सबके साथ उड़ने में, वह अकेले में भी अपने आप से मस्त रह लेती है। क्योंकि कभी ने संतोषी जो नाम दे दिया, वह संतोषी है, वह थोड़ा खा के भी खुश रह लेती है, अकेले में भी खुश रह लेती है, जैसा माहौल मिलता है वैसे वह खुश रह लेती है। इसलिए मुझे बिजन से, वह अकेले में भी मस्त रहती है। आ रहा है ना बेटा समझ में? ठीक, आवाज़ तो आ रही है ना मेरे पीछे तक? आगे देखिए, वह चिड़िया जो चोंच मार कर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। वह छोटी गर्वीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। कवि का कहना है, वह छोटी सी चिड़िया जो चोंच मारकर, मतलब इतनी साहसी है, चढ़ी नदी का दिल टटोल कर, चढ़ी नदी मतलब जिस नदी में जो तल तक भरा होता है, उफान, बिल्कुल लबालब नदी भरी होती है। चढ़ी नदी में ऊपर तक भरी होती है, जिससे गिलास में पानी लाते लबालब भरा हुआ है, सिकातार भरा हुआ है, ऐसे ही चढ़ी नदी में पूरी भरी हुई है। ऐसी नदी का दिल टटोल कर, उसे दहशत नहीं लगती, डर नहीं लगता उसको, और बहुत साहस का काम करती। ऐसी नदी में जो झाग आते हैं, जो मोती उसे लगते हैं, ऐसे उससे पानी पीती, उसे डर नहीं लगता कि इतनी भरी हुई है, मैं डूब जाऊंगी या कोई परेशानी, कुछ भी नहीं लगता। ऐसी साहसी चिड़िया है जो भरी हुई नदी का, हाँ, ऐसी चिड़िया जिसे बिल्कुल डर नहीं लगता। और चढ़ी हुई नदी का मतलब है, चढ़ी हुई नदी का मतलब मीन्स मालूम है आपको, जो पूरी भरी हुई होती है। बरसात के दिनों में अधिकांश नदी, नाले, तालाब सब भर जाते हैं, पूरी लबालब भरी हुई है और बहुत धारा उसकी तेज़ है, फिर भी उसे डर नहीं लगता, बहुत साहसी है। और उस नदी के भरे हुए जल में वह पानी पी लेती है, चोंच से पानी भर के ले जाती है। चढ़ी नदी का दिल टटोल कर, दिल टटोलने का मतलब है कि उसकी क्षमता को जानना कि कितना गहरा है, ये जानते हुए भी कि वो कितनी गहरी है, कितना उबाल है उसमें, उसके बाद भी क्या करती है कि उस चढ़ी हुई नदी का जल ही पीती है और दहशत उसे नहीं लगती है। जल का मोती ले जाती है, और जो जल में आपने देखा है झरना ऊपर से गिरता है तो सब जो पानी गिरता है नीचे मोती मोती से लगते हैं, या किसी चीज़ से पानी टपकता है तो मोती मोती से लगते हैं। ऐसे ही जब उफान आ रहा है उसमें, या नदी का पानी चल रहा है तो उसमें मोती मोती से लगते हैं, उस मोती को अपने चोंच में भर लेती है, उससे आनंद की अनुभूति होती है, भय की अनुभूति नहीं होती है। वह छोटी गर्वीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, और वह छोटी सी चिड़िया बहुत गर्वीली है, उसे अपने आप में स्वयं में बहुत गर्व है कि मैं साहसी हूँ, मुझे डर नहीं लगता, मुझे किसी प्रकार का कोई भी डर नहीं है, और सारे काम मैं आसानी से कर सकती हूँ। नीले पंखों वाली मैं, और मैं नीले पंखों वाली हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है, और मुझे नदी से बहुत ही प्यार है। आपको समझ में आ रहा है ना? ठीक, अब मैं आपसे, अगर समझ में आ रहा है तो मैं एक आध क्वेश्चन पूछूं आपसे। ठीक, अच्छा बताइए, अगर कभी आपसे चिड़िया के अनेक, ये इसका शीर्षक है वह चिड़िया जो, अगर हमें इसे नाम दे दिया जाए कि इसका कोई और
मतलब टाइटल रखिए, कोई और विषय दीजिए, कोई इसका इस पाठ का कोई और नाम दीजिए, तो हम क्या क्या दे सकते हैं। देखिए हम बहुत सारे नाम दे सकते हैं। नीले पंखों वाली, मुंह बोली, छोटी सी चिड़िया, गर्वीली चिड़िया, बहुत सारे नाम दे सकते हैं। ऐसे ही अगर आप लोगों को समझ में आया है तो पहले तो एक बार अपने घर पे इस कविता को पढ़ना, जैसे मैंने बताया वैसे। नहीं आए दोबारा मुझसे फिर पूछना। इसको कंठस्थ करना है, इस कविता को कंठस्थ करना है, और समझ में आए तो इसके छोटे छोटे अंदर से क्वेश्चन आंसर आपको निकाल कर लाने हैं। बाकी का मैं कल कराऊंगी। इसके शब्दार्थ लिखाऊंगी, इसकी व्याख्या है या क्वेश्चन आंसर अब मैं आगे कराऊंगी। आपको इसे पढ़कर छोटे छोटे क्वेश्चन आंसर निकाल के लाना है, चाहे गलत लाएं मैं सही कराऊंगी आपको। थैंक यू। नमस्ते बच्चों।